इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको रिंगटोन साउंड के अंदर प्रॉब्लम आती है आईफोन के अंदर, तो इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, ठीक है, तो ये मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको आईफोन की सेटिंग्स में जाना पड़ेगा अगर साउंड इशू आ रहा है। देन उसके बाद यहाँ पर साउंड एंड हैबिट्स पर जाना पड़ेगा। तो यहाँ से आपको सबसे पहले जो रिंगर है, ठीक है, इसको फुल रखना पड़ेगा, ठीक है, यही करना है। उसके बाद ओपनिंग रिंगटोन पर जो है कोई भी ऐसी घंटी मत लगाइएगा, बस ओपनिंग वाली लगाइएगा जो कि यहाँ पर आईफोन पर वर्क ज़्यादा करती है, ठीक है। और बाकी यहाँ पर सब चीज़ें ऐसे ही रहने दीजिएगा। और अगर यहाँ पर फिर भी आपकी वर्क नहीं कर रही है तो यहाँ पर जर्नल में जाइए। जर्नल में जाने के बाद यहाँ पर रीसेट पर जाइए। रीसेट पर ऑल सेटिंग्स पर क्लिक करके इसे रीसेट मार लीजिए, ठीक है। तो आपकी प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाएगी। और फिर भी अगर आपकी इशू सॉल्व नहीं होती है क्योंकि प्रॉब्लम आ जाती है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ नए नए आईफोन के अंदर प्रॉब्लम आ जाती है कभी कभी। तो सिचुएशन में आप जो है लेने के बाद अपने फ़ोन को फैक्ट्री एडिटर रीसेट मार लीजिएगा। इरेज ऑल कंटेंट एंड सेटिंग्स वगैरह को यहाँ पर क्लिक करके आप ये मान लीजिएगा अगर रीसेट ऑल सेटिंग्स पर आपकी प्रॉब्लम नहीं सॉल्व होती है। और अपने जो अपडेट को उसको लेटेस्ट पर यूज़ करिएगा तो आपकी प्रॉब्लम जो होगी वो सॉल्व हो जाएगी यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन से रिलेटेड, ठीक है। जो आपकी रिंगटोन अगर वर्क नहीं करती है, प्रॉब्लम करती है तब। तो ये इशू रहता है इसका। अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।